आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। तुम शारदा की हाल। मैं राजन आपका स्वागत करता हूं फिर से हमारी एक और नई वीडियो में। और भाई काफ़ी टाइम बाद वीडियो आ रही है हमारे चैनल पर। बीच में लॉकडाउन की वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाया और इंटरेस्ट भी नहीं हुआ बनाने का। लुक देखोगे तो चेंज हो गया है क्योंकि मैं गंजा हो गया था लॉकडाउन के टाइम पे। तो भाई सीन कुछ ऐसा है कि आज मैं आया हूँ पार्क में, काफ़ी टाइम बाद घूमने पार्क में आया हूँ और बाइक को लेकर के आया हूँ अपने साथ में। ये देखो, बट कुछ प्रॉब्लम शेयर करनी है बाइक से रिलेटेड। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि मैंने बाइक के इंजन का काम कराया था कुछ महीनों पहले। भाई इतना सब कुछ इंजन का काम कराने के बाद और बाइक की परफॉर्मेंस जो है वो अभी भी नहीं बढ़ी और मैं बहुत ज़्यादा दुखी हूँ यार कि इतना सारा पैसा लगाया, इतना सारा काम कराया, लेकिन रिज़ल्ट कुछ भी नहीं मिला। भाई जिन भाइयों के पास भी मेरे जैसी पल्सर है, जिनको 10 साल से ज़्यादा हो चुके हैं पल्सर को, तो वो मेरे बिल्कुल रिलेट कर पा रहे होंगे मेरी तकलीफ़ से, क्योंकि कहीं ना कहीं यार पल्सर के अंदर ये सारी दिक्कत है और बड़ी है ना, अजीब सी आवाज़ कर रही है। तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा पल्सर पे इस टाइम। सारा काम करा लिया, सारा काम कराने के बाद भी अभी एक कुछ काम रहते हैं बाइक के अंदर जो कि कराने पड़ेंगे। और जो ट्रिप है, ट्रिप का तो मैं कह ही नहीं सकता कि मैं कब जा पाऊँगा ट्रिप पे। हालांकि मैं कुछ प्लान कर रहा हूँ कि मैं अब बाइक पे ना जा कर के ट्रिप या तो बस या ट्रेन से की जाए और नहीं तो फिर कार से की जाए। जो है ट्रिप की वीडियोस ज़रूर आएंगी, आप बने रहिएगा मेरे चैनल पर। और अभी तक जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई तुम कर क्या रहे हो इतना टाइम से? चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करो और नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर देना ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं आप तक सबसे पहले पहुंच पाएँ। और देखो भाई, अगर आप मेरे से डायरेक्ट बात करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम का हैंडल भी यहाँ आ रहा होगा, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर लो। वहाँ पर मैं रेगुलर अपडेट डालता रहता हूँ और अगर किसी को मेरे से बात करनी है तो इंस्टाग्राम पर आकर के ईज़िली बात वो मेरे से कर सकता है। तो ये रही भाई अपनी कुछ बाइक, और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम ये करने लगी है। तो एक बार देखो मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ कैसी आवाज़ आ रही है इसके अंदर। बड़ी अजीब सी आवाज़ आ रही है। मैं स्टार्ट करता हूँ बाइक को एक बार और फिर आपको सुनाने की कोशिश करता हूँ। क्या आपकी बाइक में भी ये आवाज़ आती है? और अगर आवाज़ आती है तो मुझे कमेंट ज़रूर करना, और अगर कोई सोल्यूशन हो तो वो सोल्यूशन भी बताना। वैसे मुझे सोल्यूशन पता है, लेकिन क्या पता यार, इतना सब चीज़ काम करा लिया, उनसे तो प्रॉब्लम दूर नहीं हुई तो क्या पता वो कराने से भी हो ना हो। तो चलो एक बार मैं बाइक की आवाज़ आपको सुना देता हूँ। कभी भाई किसी की बाइक की आवाज़ में से ऐसी आवाज़ आती है, इतनी तेज़ तेज़ आवाज़ आती है, चलने पे तो ये और ही ज़्यादा तेज़ हो जाती है। एग्जैक्टली मुझे नहीं पता यार ये किस चीज़ की आवाज़ है और इतनी ज़्यादा आवाज़ आती है, इतना ज़्यादा दिमाग ख़राब होता है, मैं बता नहीं सकता। इस भाई के पास भी इस चीज़ का सलूशन हो मुझे ज़रूर कमेंट में बताना। मैं वो काम भी करा ही लूँगा, करा के देख ही लेंगे यार, जब तक अपना इतना इतना करा है तो फिर वो भी कर लेंगे। बस भाई ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा मेरे को आ रही है, तो कमेंट ज़रूर करना, बताना ज़रूर, और बने रहना मेरे चैनल पर, वीडियोज़ आती रहेंगी। तो बस भाई अभी आपको पता नहीं नज़र आ रहा है नहीं आ रहा, लेकिन यहाँ पर अंधेरा हो चुका है। फ़ोन की जो कैमरे की नाइट क्लियरिटी है वो थोड़ी ठीक है, इस वजह से आपको यहाँ पर उजाला दिख रहा होगा। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही, यही अपडेट देना था। वीडियोज़ आती रहेंगी, बाइक का काम कराना है और चैनल पर बने रहना। अभी तक जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो ज़रूर कर लेना। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट अभी किसी और वीडियो में। टिल देन के लिए बाय।